क्या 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 देख के क्या? क्या? रुक साले, रुकते को बताता हूँ। अबे जा, किसको बुलाएगा, जा बुला। बंटी! जा, 2-3 बच्चों को और बुला ले जा। अबे ये चूतिया कौन है? अबे बंटी! चला ले। अरे माँ, किसे बुला लिया? हाँ माँ, मैं आ रहा हूँ। माँ, मैं आ रहा हूँ। हाँ माँ, मैं आ रहा हूँ। माँ, मैं आ रहा हूँ। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? अबे ये लोग कहाँ गए? भाई भाई तुम तो बुरा मान गई। ये देखो देखो, मैं प्रैंक कर रहा था। प्रैंक फोन के ऊपर कैमरा, देखो प्रैंक था। क्या तू मेरे को चूतिया समझ रहा? रुक, तेरे को बताता है। 2000 years later. भाई ये क्या हुआ? किसने मारा मुंह पे? अरे भाई मारा क्यों? तू बाजू में आ साले कुछ कर भाग गया मेरे को छोड़ के। भाई कब कब मार? साले आ गया, चल इधर। साले तेरे को बिल्कुल याद नहीं। तो भाई क्या हुआ? तेरी ये क्या था बे? उसको ऑफिस बुला ले यार, मेरे से चला नहीं आ रहा। उठा के लेके जाओ मेरे को दो। अरे भाई कहाँ है? आजा। अबे अरे अबे साले तू कहाँ से आया बे? ये कहाँ से आया? पता नहीं। कोई नहीं यार, हम लोग उठा के लेके जाओ यार दोनों। थक गया। अबे 4 कंधों पे थोड़ी उठा रहा हूँ, जिंदा हूँ मैं। तो दो है भाई पर। अबे तेरे 2 कंधे, इसके 2 कंधे, हो गए ना 4 कंधे। चलो छोड़ो मेरे को। सालो छोड़ने बोला था, फेंकने नहीं। हटो यहाँ से साले लोग, ये लोग। अबे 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 ओए, और नहीं है मेरे पास। वजह से मेरे सब भिखारी समझ रहे, अभी बता रहे उंगली। अरे भाई सॉरी भाई, सॉरी। अरे भाई क्या हुआ? भाई क्या हुआ? अरे भाई उठो उठो, डरो मत। भाई सॉरी भाई, सॉरी। अरे भाई मैं मोंटी हूँ, भाई बंटी नहीं हूँ। डरो मत, आ जाओ चलो भाई। अरे भाई तुम्हारे भाई ने कहाँ कहाँ मारा पता भी नहीं चल रहा है यार। अरे भाई डरो मत, मैं उसका बड़ा भाई हूँ, मैं उसको जाके समझाता। अभी चुप जाओ भाई, चलो मैं दोस्त बन गया ना आपका। चलो मेरा भाई चूते के साथ क्या कर रहा है? मारेगा भाई। सालों तुम दोनों को बताता